हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। माय नेम इज़ सुमानसी सहगल। फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी कि किसी भी हेयर स्टाइल को बनाने के लिए बालों पे कैसे बाउंस दिया जाता है। उस प्रोसेस का नाम है क्रिम्पिंग। तो मैं आपको बताऊंगी क्रिम्पिंग को कैसे सेक्शन बाय सेक्शन हेयर्स में करें ताकि आपके जो हेयर स्टाइलिंग है वो अच्छी बने। स्टार्ट करते हैं हाउ टू क्रिम्प ऑन हेयर्स। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग बालों में सेंटर पार्टिंग करेंगे। पूरे हेड को हम 4 पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे। पार्टिंग करने से हमारा काम बहुत अच्छे से होगा, हमें बार बार बालों की वजह से डिस्टरबेंस नहीं होगी, इसलिए हम इसको सेक्शंस में डिवाइड करके इनको बांध देंगे बालों को। सबसे पहले मैं फ्रंट से क्रिम्पिंग स्टार्ट करूंगी। ऐसे हमने एक सेक्शन लिया, कॉम्ब किया और क्रिम्पर को इस तरह से प्रेस किया। ऐसे जिगजैग आने लगेगा बालों में। इसी तरह से हम सेक्शन बाय सेक्शन बालों में क्रिम्प करते जाएंगे। क्रिम्प करने के बाद मैं आपको एक छोटा सा हेयर स्टाइल भी इस पे बना के दिखाऊंगी। इस तरह से प्रेस किया। फ्रेंड्स, ये हमारे क्रिम्पिंग का प्रोसीजर पूरा हो गया। अब एक मैं सिंपल सा हेयर स्टाइल आपको फ्रंट से बना के दिखा रही हूँ। सबसे पहले बालों में हम साइड पार्टिंग करेंगे। एक छोटा सेक्शन वी शेप में उठाएंगे यहाँ से। और उसको 2 पार्ट में हम लोग डिवाइड कर देंगे। फ्रंट वाला पार्ट जो है अपना, ये बैक साइड में लेके जाएंगे। बैक साइड में ले जाते समय हम एक सेक्शन फ्रंट से इसमें ऐड ऑन कर देंगे। फिर इसके बाद जो सेक्शन हमारा आगे आया था, इसको हम लोग पीछे की साइड लेकर जाएंगे। इसको कहते हैं ट्विस्टिंग हेयर स्टाइल। ये हम ट्विस्ट कर रहे हैं।
इन बालों को मैं ऐसे स्लाइड करते हुए लूँगी और इन पे बिल्कुल लाइट हैंड से बैक कॉम्बिंग करेंगे। थ्री पार्ट में मैंने इनको डिवाइड कर दिया है। अब इन तीनों सेक्शंस को पकड़ लेंगे और हल्के हल्के से कॉम्ब करेंगे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैंने बताया आपको कि क्रिम्पिंग कैसे की जाती है हेयर्स पे, और एक सिंपल सा मैंने आपको हेयर स्टाइल बताया कि ट्विस्टिंग करके कैसे हम लोग एक अच्छा सा हेयर स्टाइल बना सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। थैंक यू सो मच फ्रेंड्स।